الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر ایک چھوٹی بڑی عبادت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے جس کی بندگی ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری سب سے بڑی کامیابی ہے اور ہماری اس دنیا کے اندر اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جن کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے دین کی ہر چھوٹی بڑی بات ہم اور آپ کو سمجھائی بتلائی اور اس دنیا میں ایک باعزت زندگی جینے کا سلیقہ اور طریقہ سکھلایا جنہوں نے ہم اور آپ کو اپنے گھر بازار اپنے دکان مکان اپنے نجی معاملات اور مشترکہ مسائل سب جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنے کا طریقہ اور سلیقہ سکھلایا جنہوں نے ہم اور آپ کو یہ بتایا کہ زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے لیے ہے تو زندگی کے ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کا ایک پہلو ضرور ہوتا ہے۔ حاضرین جمعہ خطبہ جمعہ میں
आप हजरात के सामने पिछले जुमा, उससे पहले जुमा मैंने एक उनवान शुरू किया था और उस पर गुफ्तगू करते हुए कुछ बातें आपके सामने रखी थीं। आज वही उनवान आपके सामने मैं मुकम्मल करने जा रहा हूं, उसी से मुतालिक कुछ बातें आपके सामने जिक्र करने जा रहा हूं। हमने जो बात की थी वो ये कि इस्लामी शरीयत ने हम और आपको इबादत का जो हुक्म दिया है, जिसे हमारी और आपकी ज़िंदगी का मकसद करार दिया है, अल्लाह की तौफीक के मुताबिक हम सब इबादत के इस मामले से जुड़े हुए हैं। हम मुसलमान हैं, ईमान वाले हैं, हमारा सबका इबादतों से ताल्लुक़ है। लेकिन जो इबादतें हम करते हैं उन इबादतों में कुछ ऐसे खलल हैं, कुछ ऐसी कमज़ोरियां हैं जो हमारी और आपकी इबादत के वज़न को घटा रही हैं, या इबादत की जो कैफियत पैदा होनी चाहिए वो हमारी और आपकी इबादतों में नहीं पैदा हो पा रही है, या फिर कुछ ऐसी गलतियां, कुछ ऐसा खलल मेरी और आपकी इबादतों में पाया जाता है जिसकी वजह से हमारी इबादतों का जो हिस्सा है वो घट गया है, बड़ी महदूद इबादतें करने वाले हम और आप बन गए हैं। गुज़श्ता खुतबात में मैंने आपके सामने इस हवाले से कई बातें रखी कि कहां कहां इस मामले में हमसे गलती हुई है, हो रही है, और आज फिर आपके सामने मैं कुछ और मसाइल रखना चाहता हूं जिनका ताल्लुक इबादत से, हमारी और आपकी इबादतों से है, और ये हमारी और आपकी ज़िंदगी में शुऊरी या गैर शुऊरी तौर पर पाई जाती हैं ये बातें, जिनकी वजह से या तो इबादतें घट गई हैं या फिर हमारी और आपकी इबादतों में खलल पाया जाता है। जाहिर बात है जब तक हम और आप अपनी इबादतों की इस्लाह नहीं करेंगे, इन इबादतों का अच्छा असर हमारी शख्सियतों पर नहीं होगा, जब तक हमारी और आपकी इबादतों को हम संभालेंगे नहीं, संवारेंगे नहीं, इसका असर हमारे समाज पर पूरा नजर नहीं आएगा। इबादत जब तक अल्लाह तबारक व तआला के लिए कमाल के दर्जे तक पहुंचकर अंजाम देने की कोशिश हम नहीं करेंगे, ये इबादतें वाकई मानों में जो फल हमारी और आपकी जिंदगी में देने वाली हैं वो फल हम और आपको खाने को नहीं मिलेगा। उसके जो बेहतर असरात हम चाहते हैं कि हम इबादत करते हो तो रब राजी भी हो, अल्लाह राजी भी हो, और उस इबादत का असर और फायदा हमें अपनी दुनिया में भी मिले, हमें तिजारत में मिले, हमें घर बार के मामलात में मिले, हमारी अपनी जहनी सुकून की शक्ल में मिले, सब जगह हमको चाहिए फायदा, ये फायदा अगर मिलना है तो हमें अपनी इबादतों की इसलाह करने की फिक्र करनी चाहिए। हाजीने गिरामी, जो बातें आपके सामने गुज़श्ता खुतबात में रखी गई उसी सिलसिले को जारी रखते हुए आज सबसे पहली जो बात आपके सामने रखना चाहता हूं वो ये कि देखिए, हमारे और आपके पास एक मसला ये भी है कि हम इबादात और मुआमलात में फर्क करते हैं, और ये फर्क सही है। एक इबादत होती है, इबादत जिसे हम और आप अल्लाह ताला के लिए करते हैं, यानी वो मुआमलात जो बंदे और रब के दरमियान है, बंदों का बंदों से उससे कोई लेना देना नहीं। हमारी नमाज है, ये मेरे और मेरा रब के दरमियान का मामला, लोगों को उससे कुछ लेना देना नहीं है। मेरा रोजा है, रोजा मेरी इबादत है, मैं अपने रब के लिए रखता हूं, ये मेरी इबादतें। तो एक तो इबादतें हैं जो बंदे और रब के दरमियान के मामलात हैं, और दूसरे मामलात हैं जो इंसान के मखलूकात के साथ जो मामलात होते हैं। हमारी इबादत में खलल का एक मजहर यह भी है, खलल की एक शक्ल ये भी है कि हम और आपने जो इबादतें हैं उनको इबादत समझा है, लेकिन हमारे मामलात को हमने इबादत के दायरे से बाहर कर लिया है। हम समझते हैं कि ये मामलात, इसका इबादत से कोई ताल्लुक नहीं, ये हमारे और आपके कारोबार, ये हमारे और आपके लड़ाई झगड़े, ये हमारे और आपके रिश्ते नाते, ये हमारे और आपकी जिंदगी भर के मसाइल, ये हमारे और आपके एक दूसरे पर हुकूक, हमने ये समझ लिया है कि ये मुआमलात हैं, इनका इबादत से कोई ताल्लुक नहीं। आदमी को इबादत गुजार होना चाहिए, यानी नमाजी होना चाहिए, रोजेदार होना चाहिए, कुरान की तिलावत करने वाला होना चाहिए, जिक्र अजकार करने वाला होना चाहिए, इन इबादतों को हमने सिर्फ इबादत समझा हुआ है। याद रखें, यह तसव्वुर सही नहीं। इस्लामी शरीयत की नजर में जिसे हम इबादत कहते हैं वो इबादत इबादत महज़ा कहलाती है, यानी ये खालिस इबादत है, इसका ताल्लुक सिर्फ अल्लाह की बंदगी से है, ये खालिस इबादत है, सिर्फ इबादत है। लेकिन जिसको हम मुआमलात कहते हैं
वो बंदों की तरफ अगर देखते हैं तो वो मुआमलात हैं, लेकिन बंदों से मुआमला करने में अल्लाह ताला के अहकाम का लिहाज अगर रखते हैं तो वही मुआमलात अल्लाह की इबादत भी है। एक मामला मैं अपने कारीगर के साथ कर रहा हूं, मेरा उसका मामला, लेकिन कारीगर के साथ हुस्न सुलूक, उसके साथ बेहतर मामला अल्लाह ताला का एक हुक्म समझ कर मैं करता हूं, मेरा यह हुस्न सुलूक अल्लाह ताला की इबादत है। इस्लामी शरीयत ने हम और आप एक बड़ी अहम बात सिखलाई बतलाई है कि अल्लाह ताला ने हम और आपको बंदगी के लिए पैदा किया है, तो आप ये बात याद रखें। इस्लामी शरीयत की इस बात का मतलब ये हुआ कि बंदा चाहे तो इबादत है ही, अपने जो रोजमर्रा के मुआमलात हैं, रोजमर्रा के जो मामूलात हैं, उनमें भी अगर अल्लाह ताला की तालीमात की पाबंदी करते हुए अल्लाह ताला की बंदगी की नीयत अगर पैदा कर लेता है, उसके ये रोजमर्रा के मुआमलात भी इबादत बन जाते हैं और बहुत ज्यादा सवाब दिलाने का सबब बन जाते हैं। आप और मैं ये बात याद रखें, हम और आप मेहनत करते हैं, रोजी रोटी कमाते हैं, अपने बीवी बच्चों को खिलाते हैं, अपने मुताल्लिकीन पे खर्च करते हैं, हम समझते हैं यह हमारी अखलाकी जिम्मेदारी है, हम समझते हैं समाजी जिम्मेदारी है, हम समझते हैं कि बाप होने का एक फर्ज है, वगैरह वगैरह। लेकिन अगर हम ये पहलू भी देख लें कि ये अल्लाह का हुक्म है कि बाप की हैसियत से इनकी मैं कफालत करूं, सरपरस्त की हैसियत से मैं इनकी जिम्मेदारी को संभालूं, तो ये जो पहलू है यह हमारे मुआमलात को भी इबादत बना देता है। हाजिर ने गिरामी, इस पहलू से अगर आप देखें तो वो जो बात कही जाती है कि अल्लाह ने हम और आपको अपनी इबादत और बंदगी के लिए पैदा किया, ये बात बहुत साफ तौर पे समझ में आती है कि मैं मस्जिद में नमाज पढ़ रहा हूं तो भी अल्लाह की इबादत कर रहा हूं, बाजार में कारोबार कर रहा हूं तब भी अल्लाह की इबादत में लगा हुआ। मैं आपको बताऊं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मामले को कि इंसान के ये जो मामलात हैं इसमें भी इबादत का पहलू है, इसमें भी अल्लाह ताला के पास अजर व सवाब का पहलू है, इसमें भी अल्लाह ताला की बंदगी का पहलू है, कितने प्यारे अंदाज में अल्लाह के नबी ने सिखाया समझाया। हजरत काब इब्न उजरा रदी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हम बैठे हुए थे, हमने देखा एक आदमी बड़ा तवाना, बिल्कुल सेहतमंद आदमी, बड़ा तगड़ा नौजवान हमारी मजलिस के पास से गुजरा, हमारी नजरों के सामने से गुजरा। बस सहाबा ने उसको देखकर कहा, इतना मजबूत नौजवान है, क्या ही अच्छा होता कि फी सबीलिल्लाह निकला होता, यानी अल्लाह के राह में जिहाद के लिए निकलता, तो इसकी जो ताकत है, इसकी जो पर्सनैलिटी है, इसकी जो शख्सियत है, ये जो तवाना जिस्म है, ये जिहाद फी सबीलिल्लाह में बड़ा काम आता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की तरबियत की, सहाबा की जो सोच थी वो गलत नहीं थी, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को एक दूसरा सबक भी सिखाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मुखातब करते हुए फरमाया कि ये बंदा अगर अपने घर से इसलिए निकला है कि मेहनत करे, रोजी रोटी कमाए, खुद खाए, इसलिए निकला है कि रोजी रोटी कमाए, अपने वालिदैन को खिलाए, अगर इस नीयत से निकला है तो उसका इस रोजी रोटी कमाने के लिए निकलना भी अल्लाह ताला के पास फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में निकलना है। हाँ, अगर इसलिए निकला है कि मैं दौलत कमाऊंगा, दुनिया वालों के सामने शोहरत कमाऊंगा और अपने आप को फख्र मुबाहात में दूसरों पर अपने आप की बर्तरी जतलाने के जज्बे से निकला है, तो यह शैतान के रास्ते में निकला है। हाजीने गिरामी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस हम और आपको समझाती बतलाती है कि हमारे मुआमलात भी हमारी इबादत हैं। शर्त यह है कि हम और आप उसे इबादत के दर्जे में रखकर या इबादत के जज्बे से करें, अल्लाह के पास अजर व सवाब की उम्मीद के साथ करें। बंदा कारोबार में धोखा दे सकता है लेकिन कहता है अल्लाह की खातिर नहीं दूंगा, ये अल्लाह के पास इबादत है आपकी। आप अपने नफ्स के साथ मुजाहदा करते हैं, आपका ये जिहाद है अल्लाह के पास, सवाब है आपको। आप हराम कमाई से बचते हैं, गलत मामलात से बचते हैं, परहेज करते हैं, ये हमारी इबादत है। आज हमारे समाज का यही मसला है कि लोगों ने इबादत को मस्जिदों तक, नमाज रोजा और कुरान को इबादत समझा, बकिया सारे मामलात को इबादत से बाहर कर लिया। इसलिए लोग कहते हैं चलो तुम उधर को हवा हो जिधर की, जमाना जिस रुख पे चले तुम्हें भी उसी रुख पे चलना चाहिए, हवा का रुख जिस तरफ है उसी तरफ चलते रहो, बहती गंगा में हाथ धुल लो। यही सब बातें हमारे मुआमलात में चलती हैं। इबादत के सिलसिले में यह गलत तसव्वुर है कि यह इबादतें सिर्फ बंदे और रब के दरमियान के मुआमलात का नाम है। याद रखें वो इबादत जिन्हें हम आमतौर पर इबादत कहते हैं वो खालिस इबादतें ही हैं, और जिनको हम मुआमलात कहते हैं
उनका एक रुख मुआमलात का है, इंसानों से मखलूकात से मुताल्लिक है, तो दूसरा रुख अल्लाह ताला की बंदगी से मुताल्लिक है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही बात तो समझाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अगर कोई आदमी जायज तरीके से अपनी बीवी से ताल्लुक कायम करता है उस पर भी सदके का सवाब अल्लाह देता है। ये वही पहलू है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम और आपको सिखला बतला रहे हैं। हाजिर गिरामी, हमारी इबादतों में खलल का एक मुजाहरा ये भी है कि हमने इबादतों को सिर्फ मखसूस आमाल के साथ खास कर लिया, जबकि दीन के जो दुनिया के जो मामलात हैं उनमें अगर अल्लाह ताला की तालीमात का लिहाज रखकर अल्लाह ताला के पास अजर व सवाब की उम्मीद रखते हुए अंजाम दें तो यह भी हमारी इबादत में बदल सकती है, हमारे मुआमलात भी अजर व सवाब दिलाने वाले हम और आपके पास बन सकते हैं। हाज़रीने गिरामी, ये हमारी इबादत के तसव्वुर में, इबादत का जो मफहूम हमारे जहनों में बैठा है उसमें पाया जाने वाला यह खलल है, इसकी इसलाह की जरूरत है। जिस दिन एक बंदा अपने इन मुआमलात को भी अल्लाह की इबादत का एक हिस्सा समझेगा उसका यह एहसास खुद उसे अपने मामला सुधारने की तालीम देगा। जिस दिन एक बंदा यह महसूस कर लेगा कि मैं अपनी बीवी को डांट रहा हूं, डपट रहा हूं, तरबियत करना चाहता हूं अपनी औलाद की, या बीवी समझेगी कि मैं शौहर की खिदमत कर रही हूं, उसकी फरमा बरदारी कर रही हूं, यह अल्लाह का हुक्म है, मैं इनके साथ मामला करने में अल्लाह के हुक्म की पाबंदी करूंगा या करूंगी, ये अगर तसव्वुर आ जाए ये हमारे मामलात होने के साथ साथ अल्लाह के पास इबादत के दर्जे में पहुंच जाए। हम सुधारेंगे, मनमानी नहीं करेंगे, हम देखेंगे कि अपनी बीवी के साथ, अपने शौहर के साथ, अपनी औलाद के साथ, अपने बड़े छोटों के साथ मामला करने के इस्लामी आदाब क्या हैं, ये खुद ब खुद आते जाएंगे अगर हम ये समझ लें कि हमारे मामला सिर्फ मामलात नहीं हैं, ये मामला होने के साथ साथ ये इबादत का भी एक हिस्सा है। हाजिर गिरामी, इबादत के सिलसिले में पाया जाने वाला जो खलल है वो इबादत के मफहूम में, इबादत के माने में ये खलल है जो आप और हमको समझना चाहिए और अपने मुआमलात को भी इबादत के दर्जे में लाने की कोशिश हम और आपको करनी चाहिए। हाजिर गिरामी, इबादत में खलल के जो मज़ाहिर हैं उनमें से एक मज़हर बड़ा खतरनाक है। आम तौर पर गैर शुऊरी तौर पर इसकी इब्तिदा होती है, लेकिन अगर आदमी अगर नफ्स पर काबू ना पाए, इस्लाह ना करे तो फिर एक मुस्तकिल बीमारी बनकर आदमी के साथ चिमट जाती है, चिपक जाती है, आदमी का पीछा नहीं छोड़ती। यह बीमारी, यह खलल आदमी का पीछा नहीं छोड़ती है। और वो ये है कि बंदा इबादत करते करते अपनी इबादत से इतना खुश होने लगता है कि जो इबादत नहीं करते हैं उनको हकीर समझने लगता है। यह बड़ा अहम मामला है जिसे हम और आपको समझना चाहिए। देखिए, इस्लामी शरीयत हम और आपको यह बताती है कि वाजिबात और फराइज हैं। कोई भी अगर इबादत में खलल कर रखता है, इस किस्म का वाजिबात में कमी कर रहा है, हमारा यह फर्ज बनता है कि हम उसको तंबीह करें, सुझाएं, सिखाएं, यह फर्ज बनता है। फराइज के अलावा जो सुन्नतें हैं, सुन्नतों के सिलसिले में तरगीब दिलाएं। कोई अदा करता है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर अदा नहीं करता है तो फिर कोई ऐसे आयब की बात नहीं कि जिस पर उसे मलामत की जाए, उसे कहा जाएगा बहुत बड़े खैर से महरूम हो, बहुत बड़ी नेकी को तुम जाये कर रहे हो, बहुत बड़े खैर से, सवाब के काम से दूर हो रहे हो। लेकिन मसनून दर्जा, जो फर्ज के बाद का दर्जा है, अगर कोई बंदा नहीं कर पा रहा है तो उसकी महरूमी है। लेकिन हमारे समाज में होता क्या है, एक तो यह है कि जो आदमी फराइज को जाये कर रहा है कभी उसको नसीहत नहीं की जाती, जो सुन्नतों का पाबंद नहीं उसको तरगीब नहीं दिलाई जाती। लेकिन हम नमाजी हैं या हम इबादत गुजार हैं तो अपने आप को इतना बरतर समझने लगते हैं कि दूसरे आदमी की तहकीर करते हैं, उसे हकीर समझते हैं, कमतर समझते हैं। भाइयों, एक बात याद रखो, आपको अल्लाह ताला ने तौफीक दी है, बहुत बड़ा शुक्र का मुकाम है, आप शुक्र अदा कीजिए। लेकिन इस्लामी शरीयत आपको इसकी इजाजत नहीं दी जाती कि आप दूसरे की तौहीन और तहकीर करें, उसे हकीर जानें। उसके बजाय इस्लाम आपको यह हुक्म देता है कि आप उस बंदे के सिलसिले में खैर ख्वाह बनिए, उसको हकारत की नजर से देखने के बजाय उसकी इसलाह करने वाले बने। यह बड़ा ही अहम मामला है। हमारे समाज का यह जो खलल है वह एक बड़ा ही एक ऐसा खलल है जिसकी वजह से मामला शुरू होते हैं दोस्तियों से, पहुंचते हैं रिश्ते नातों के खात्मे तक। कई रिश्ते हम जानते हैं मियां बीवी के रिश्ते इसलिए खत्म हो गए कि इस्लाह के जज्बे से ज्यादा शौहर बीवी की तहकीर और तजलील करता है, या बीवी शौहर की तहकीर या तजलील करती है, महज इसलिए कि यह बंदा या बंदी इबादतों में बहुत ज्यादा आगे नहीं, या मेरी जैसी नहीं जैसा मैं हूं। याद रखो, इस्लाम आपको यह जरूर बतलाता है जो इबादत करने वाला है वह बेहतर है, बरतर है,
और जो इबादत नहीं कर रहा है, फराइज में कोताही कर रहा है, बहुत बड़ा गुनहगार है। और अगर सुन्नतों में कोताही कर रहा है, बहुत बड़े खैर से महरूम हो रहा है, गरचे गुनहगार नहीं है। लेकिन इन दोनों ही सूरतों में तहकीर और तजलील का आपको कोई इख्तियार नहीं। हमारे समाज में यह बड़ा ही नाजुक सा मसला है। ये शुऊर शैतान की तरफ से इंसान के नफ्स में पहले पहल डाला जाता है। किसी भी आदमी को देखता है, आपने आज नमाज पढ़ी, नमाज के बाद सुन्नतों का भी एहतमाम किया, आपने नफिल रोजा रखा। आप अगर किसी ऐसे बंदे को देखते हैं जो पीर के दिन आपकी तरह रोजे से नहीं, जुमेरात के दिन आपकी तरह मसरून रोजा नहीं रखा है, आपका नफ्स अगर फूलने लगता है कि मैं बहुत कुछ कर रहा हूं, ये बड़ा गया गुजरा इंसान है, रोजा भी नहीं रख सकता, आप समझ जाइए कि आपकी इबादत में खलल पैदा हो रहा है। यह आपकी मेरी इबादत का खलल है। और यहीं से इंसान के इखलास पर शैतान जर्ब लगाता है, यहीं से शैतान इंसान के इखलास पर डाका डालता है, और यहीं से इंसान इबादत करके भी इबादत न करने वाले के बराबर। मैं आपको बताऊं, मान लीजिए दो आदमी, एक आदमी ने पीर और जुमेरात का जो मसनून रोजा है नहीं रखा, इस्लामी शरीयत कहती है बहुत बड़े सवाब से महरूम हुआ लेकिन गुनहगार नहीं हुआ। दूसरे बंदे ने रोजा रखा और अल्लाह इस्लामी शरीयत कहती है बहुत बड़े अजर व सवाब का मुस्तहिक हुआ। अब ये रोजा रखने वाला बंदा उस बंदे से जिसने अभी रोजा रखा नहीं है, उस बंदे को देखकर अगर वो तहकीर का जज्बा पैदा करता है और अपने आप में अपनी इबादत पर उसे फख्र होने लगता है, यहां तक कि जिसको कहते हैं खुद फरेबी उजुब के दर्जे में आए, अपने नफ्स के ताल्लुक से खुशफहमी में मुबतला हो जाए, और अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे इखलास की दौलत जाती रहे, तो अंजाम क्या होगा आपको पता है? अंजाम यह होगा कि वो जिसने रोजा नहीं रखा, मसनून रोजा, सुन्नत के दर्जे का रोजा नहीं रखा, वो बंदा ज्यादा बेहतर है इस बंदे के मुकाबले में जिसने रोजा तो रखा लेकिन दूसरे की तहखीर करने के बाद अपने अमल को जाहिर कर लिया। ये जो बीमारी है ये इंसानों के अंदर बड़ी बारीकी से दाखिल होती है, शैतान बड़े गलत रास्ते से दाखिल करता है। हाजीन गिरामी, इस पूरे मसले को जिक्र करने का एक ही पैगाम है, वो ये याद रखें, इसका मतलब ये नहीं कि फराइज का जाय करने वाला कहे तुम अपनी नमाज की फिक्र करो मुझे मत बोलो, नहीं, आपको यह कहने का हक नहीं, वो बोलेगा, इसलिए कि आप फर्ज छोड़ रहे हैं तो वो बोलेगा, आपको नसीहत करेगा। आप अगर सुन्नतों में कोताही कर रहे हैं, सामने वाला आपको तरगीब दिलाएगा कि हां सुन्नतों की भी पाबंदी करो, ये रोजे भी रखो, कुरान की तिलावत भी करते रहो, वो तरगीब दिलाएगा, ये तो रहेगा। हां अगर सामने वाला आपकी तहकीर या तजलील कर रहा है, आपकी तौहीन कर रहा है, ये गलत होगा। हमारे समाज में ये दोनों तरफ की गलतियां हैं। कुछ लोग हैं जो इबादत करके अपनी इबादत में इस कदर ज्यादा डूब जाते हैं कि उन्हें सारी दुनिया हकीर और कमतर नजर आने लगती, ये इनकी गलती है। तो दूसरे लोग ये कहते हैं आपको मुझे हकीर नहीं समझना चाहिए, का मतलब ये कि मैं फर्ज भी छोड़ूं तो मुझे आप कुछ बोले नहीं, मैं अगर सुन्नतों की कभी पाबंदी ना करूं तो मुझे आप तरगीब ना दिलाएं। ये दोनों के दोनों बातें गलत हैं। फर्क इतना है कि जाय कर रहा है फर्ज, उसको नसीहत करके उसको हुक्म दिया जाएगा, सुन्नतों से गफलत है उसे तरगीब दिलाई जाएगी, लेकिन किसी की तहकीर और तजलील नहीं की जाएगी। आपकी मेरी इबादत अगर मुझको और आपको दूसरे आदमी की तहकीर और तौहीन की तरफ लेकर जा रही है तो फिर ये मेरी और आपकी इबादत इस्लाह चाहती है। ये खलल है मेरी और आपकी इबादत में कि हम सामने वाले इंसान का जो मुकाम है वो मुकाम उसे नहीं दे पा रहे हैं। हाजीन गिरामी, ये दूसरा एक खलल है जो आज के इस खुतबे में आपके सामने मुझे रखना था कि हमारी इबादतों में खलल का एक मजहर यह भी है कि हम इबादत करते करते अपनी इबादत के खुमार में इस कदर ज्यादा डूब जाते हैं कि फिर उसके बाद हर चीज हकीर नजर आने लगती है। याद रखें, इससे सामने वाले का नुकसान कम होगा या नहीं होगा, हमारा अपना जाती नुकसान होगा। हम अपनी इबादतों को जाया कर लेंगे अगर हमने अपने इस खलल की इसलाह नहीं की, अपनी इबादतों को इस खलल से पाक नहीं रखा है। हाजिर गिरामी, हमारी इबादतों में जो खलल पाया जाता है उसकी एक और शक्ल भी है, और वो शक्ल ये है कि हमें से बाज लोग इबादत के मामले में एक अजीब मिजाज रखते हैं। कभी जोश और जज्बा, ईमानी जज्बा जोश मारता है, फराइज के साथ सुनन और नवाफिल, रात में कियाम तहज्जुद, कसरत से नफिल रोजे, ये सब रखते हैं, और कभी ईमान कमजोर पड़ता है, नफ्स गालिब आता है, तो सुनन और नवाफिल तो छूटती ही हैं, फराइज भी छोड़कर गाफिल हो जाते हैं। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको ये बात बताई है कि ईमान घटता और बढ़ता है, ईमान घटता और बढ़ता है, लेकिन ये घटने बढ़ने का मामला जो होना चाहिए
वो सुनन और नवाफिल के मामले में होना चाहिए। हमारा और आपका जो मामला फराइज के सिलसिले में है उसकी पाबंदी हर हाल में हम और आपको करना चाहिए। देखिए इस्लामी शरीयत हमको ये बताती है जो वाजिबात और फराइज हैं उनकी पूरी पाबंदी करो, और जिन चीजों को इस्लाम ने हराम करार दिया है पूरी तरीके से उनसे बचो। यह हमको हर हाल में कहना है, यहां हमें ऊंच नीच का शिकार नहीं होना चाहिए, और अगर हम ऊंच नीच का शिकार हो रहे हैं तो हम और आपको उसकी इसलाह करनी चाहिए। फराइज छूटने ना पाए, गुनाहे कबीरा हम और आपसे होने ना पाए या गुनाह के काम हमसे होने ना पाए, इसकी कोशिश करनी चाहिए। उसके बाद जिस कदर ज्यादा मसनून अमल कर सकते हैं हम करें, सुन्नत के दर्जे के अमाल जिस कदर कर सकते हैं करें, इसमें हम और आपको ऊंच नीच का मामला हो सकता है। कभी तबीयत पर सुस्ती गालिब आ गई, आपसे मुझसे कोई अमल छूट गया जिसके छूटने पे अजाब नहीं है या मसनून अमल है, तो ये उतनी बुरी बात नहीं है। जितनी बुरी बात ये है कि एक दिन एक बंदा इबादत करता है तो खूब इबादत करता है और दूसरे दिन गाफिल होता है तो फराइज भी उससे अदा नहीं होते। ये तरीका हमारे और आपके समाज के अंदर बहुत है। आप देख लीजिए कारोबारी तबके में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दुकानदारी में रहते हुए मस्जिदों तक आते हैं। कभी ऐसा माहौल होता है कि हर नमाज को बाजमात तकबीर तहरीमा के साथ पढ़ते हैं, उससे पहले की सुन्नतें भी पढ़ते हैं, बाद की सुन्नतें भी पढ़ते हैं, और कभी ऐसा भी होता है कि कारोबार में इस कदर ज्यादा मशगूल कि चार चार वक्त की दिन के चार की चार नमाजें पूरी की पूरी निकल जाती हैं लेकिन मस्जिद तक उनको आना नसीब नहीं होता। ये जो तवाजुन का फुकदान है, ये जो तवाजुन नहीं है कि कभी इबादत की तो फराइज और सुनन और नवाफिल सब की पाबंदी हो रही है और छोड़ने पे आए तो सुन्नतें फराइज भी छोड़ रहे हैं, यह इबादत में खलल की एक और शक्ल है जो हमारे समाज में बहुत पाई जाती है। होना क्या चाहिए? होना ये चाहिए कि याद रखें हमेशा हम और आप कि हमारे और आपकी जिंदगी में हमेशा इस बात का ख्याल रखें कि हम फराइज की पूरी पाबंदी करेंगे, जो गुनाह के काम है हराम और नाजायज हैं पूरी तरह से बचेंगे, और अगर कमी बेशी कहीं हो सकती है तो वो कमी बेशी सुन्नत के दर्जे के अमाल हैं वहां हो सकती है, होनी तो वहां भी नहीं चाहिए। असल मोमिन का कमाल यह है कि वहां भी कमी ना होने पाए, लेकिन यह जो फर्क है ऊंच नीच का वो अगर कहीं हो सकता है तो वहां हो सकता है लेकिन फराइज के अंदर तो नहीं होना चाहिए। यह जो मामला है कि नमाज पढ़ी तो पूरी नमाजें पाबंदी के साथ, छोड़ी तो दिन की पूरी नमाजें गायब, ऐसे ही रोजा रखा तो मसनून रोजे भी रखता है और छोड़ने पे आता है तो रमजान के रोजे भी छोड़ देता है, ये तरीका मुसलमानों वाला नहीं, इबादत का ये कोई सही तरीका नहीं। एक मुसलमान की हैसियत से हम और आपको ये फर्क हमेशा याद रखना चाहिए कि फराइज कौन से हैं, सुन्नतें कौन सी हैं, फर्ज के दर्जे की इबादतें कौन सी हैं, सुन्नत के दर्जे की इबादतें कौन सी हैं। ये बातें हम और आपको याद रखते हुए हम और आपको उसके मुताबिक इबादत करनी चाहिए। हाजीन गिरामी, आज के इस खुतबे को खत्म करने से पहले पहले एक और गलती भी हमारे और आपके समाज में अब आज के दौर में नए दौर में ज्यादा आम हो रही है, उसकी तरफ भी तवज्जो दिलाना चाहता हूं। देखिए इबादत जो होती है वो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत है, अल्लाह तआला के लिए की जाती है। अब अल्लाह तबारक व तआला की इबादत के साथ बंदा सवाब की उम्मीद रखे या अजाब से बचने का एक डर अपने दिल में रखे तो इस्लामी शरीयत ने इसे जायज करार दिया है, बल्कि इसका हुक्म दिया है। अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला की इबादत अल्लाह के लिए करते थे, अल्लाह ताला की इबादत के बाद इबादत के नतीजे में अल्लाह ताला की तरफ से इनाम की भी उम्मीद रखते थे, और इनाम जन्नत के सवाब की शक्ल में भी है और जहन्नम के अजाब से बचाए जाने की शक्ल में भी है। ये इबादत करना कि हम अल्लाह की इबादत करें और हमें यह इबादत आखिरत में फायदा पहुंचाएगी, दुनिया में फायदा पहुंचाएगी, ये उम्मीद रखना इसमें कोई हर्ज नहीं, ये जायज है। लेकिन नए जमाने में एक मामला हम और आपको देखने में आता है, वो ये कि हमने इस्लाम और इस्लामी तालीमात और अहकाम की एक साइंटिफिक तफसीर शुरू की है आज के जमाने में बहुत ज्यादा। जैसे मिसाल के तौर पर रोजे का मामला, रोजा अल्लाह ताला के लिए एक इबादत है, अल्लाह की खातिर भूख और प्यास को बर्दाश्त करता है और एक तयशुदा वक्त में अल्लाह ताला की बंदगी के जज्बे से बंदा जुड़ा रहता है। अब अल्लाह तबारक व तआला ने इस रोजे में जिस्मानी फायदे भी रखे, अल्लाह ने जिस्मानी फायदे भी रखे। नए जमाने में साइंस ने तरक्की की है, तिब ने, मेडिकल साइंस ने तरक्की की है, तो अब साइंटिस्ट भी बताते हैं
कि रोजा रखने का यह फायदा है कि इंसान के जिस्म में जो खाती पी खाई पी जाने वाली चीजों से जहर बनता है, रोजा रखने की वजह से वह जहरीला मादा खत्म हो जाता है। नमाज के सिलसिले में पता है पंच वक्ता नमाजों की पाबंदी करें और खास तौर पे सुनन और नवाफिल का एहतमाम करते हुए करता है तो इस नमाज से बेहतर एक्सरसाइज कोई और नहीं है दुनिया के अंदर। नए जमाने में लोग एक्सरसाइज को बहुत ज्यादा अहमियत देते हैं। अब लोग ये कहते हैं कि नमाज खुद एक एक्सरसाइज है। एक तीसरा मसला भी आपके सामने मैं जिक्र करूं जो हमारे समाज के अंदर बहुत ज्यादा ऐसी बातें मशहूर हो चली हैं। बाज अतिबा बाज हुकमा ये बतलाते हैं कि अगर किसी आदमी को दर्द सर की शिकायत हो, वो आदमी अगर तवील सजदा करता है, सर अगर जमीन पे ज्यादा देर तक रखता है, तो तवील सजदा करने के नतीजे में ब्लड सर्कुलेशन यानी दौरान खून जो होता है वो सर तक बड़ी आसानी से पहुंचता है। इसकी वजह से अक्सर व बेशतर सर दर्द का इलाज आसानी से हो सकता है। नए जमाने में साइंस की तरक्की के बाद एक मसला यह हुआ है कि हमारी जो इबादतें थी उन इबादतों के जो फायदे आज तक लोगों को मालूम नहीं थे उनके सिलसिले में नए नए फायदे सामने आने लगे हैं। अब हमारे और आपकी इबादत में खलल कहां से आता है आप देखें। हम अल्लाह की इबादत इबादत के जज्बे से करेंगे और अल्लाह ताला ये सारे फायदे हमें दे रहा है, हमारी खुशकिस्मती है। लेकिन कोई बंदा अगर सोच ऐसी बना ले कि मुझे सरदर्द की शिकायत है, मैं बार बार मुझे सरदर्द आता है, इसलिए मैं कसरत से अब नमाज पढ़ूंगा ताकि दर्द सर चला जाए, तो इसका मतलब यह हुआ कि हमने इबादत को महफूज नहीं रखा, इबादत में हमने खलल पैदा कर लिया। कितने ऐसे लोग हैं वो कहते हैं कि भाई मुझे डॉक्टर ने डाइटिंग करने का हुक्म दिया, मैं डाइट नहीं करूंगा, मैं रोजे रख लूंगा इसलिए कि मेरा रोजे से मेरी डाइटिंग हो जाएगी। याद रखो, आपकी नीयत इबादत की इबादत ही वाली होनी चाहिए, नीयत बदलनी नहीं चाहिए। नीयत अल्लाह की बंदगी की रखो, अल्लाह की इबादत की रखो और आप कसरत से इबादत करो, जानिबी फायदे के तौर पर, इजाफी फायदे के तौर पर, जायद फायदे के तौर पर हमको और आपको अगर ये दुनियावी फायदे मिलते हैं, ये अल्लाह ताला का इनाम है, ये अल्लाह ताला की देन है, ये अल्लाह ताला की नवाजिश है। नए जमाने के अंदर एक अजीब मामला ये देखने में आता है कि लोग कोई भी अमल करने से पहले ये ढूंढते हैं। आप नए जमाने में व्हाट्सएप फेसबुक वगैरह पर हर कोई लिखता है तो लोग बाकायदा इस किस्म की दावत देते हैं। आप अगर नमाज पढ़ते हैं तो दिन में आप 5 नमाजें पढ़ते हैं तो आपको इतने घंटे एक्सरसाइज करने के बराबर फायदा मिलेगा। यह इबादत की तरफ दावत देने का तरीका नहीं है और इस दावत को देखकर आके इबादत की जाने वाली इबादत अल्लाह की नजर में हकीकी इबादत नहीं है। इस मसले को हम और आपको समझना चाहिए। फायदे दुनिया के सैकड़ों हो सकते हैं, हजारों हो सकते हैं, लेकिन हम इबादत अल्लाह ताला की इबादत की नीयत से करते हैं। हां, इबादत के साथ अगर अल्लाह ताला ये फायदे देता है वो हमारी खुशकिस्मती है। सच तो ये है कि दुनिया ने बहुत सारे फायदे मुख्तलिफ इबादतों से जोड़कर बतलाए हैं। वजू करने वालों के बारे में आमतौर पर कही जाती है कि मुसलमानों को चेहरे की जो जिल्द की बीमारियां होती है, नाक की जो बीमारियां हैं, गैर मुस्लिमों के मुकाबले में मुसलमानों में कम है। उसकी वजह क्या है? कहा उसकी वजह यह है कि मुसलमान कसरत से वजू करता है और वजू करने की वजह से अल्लाह ताला की तरफ से वो इंतजाम है कि वो जरासीम जो दूसरों के पास बाकी रहते हैं मुसलमान के पास निकल जाते हैं। अब अगर कोई मुसलमान वजू को पाकी हासिल करने की नीयत अल्लाह ताला की इबादत की नीयत से न करके ये कहे मैं वजू इसलिए कर रहा हूं कि मुझे बीमारियों से हिफाजत मिले, हमने इबादत को जाये करने का रास्ता अपना लिया। आप ये बात याद रखें, साइंस चाहे जितनी तरक्की कर जाए और इस जैसे 10 गुना फायदे बताए, हमारी इबादत इबादत रहेगी जब तक हम अल्लाह ताला की बंदगी के जज्बे से हम वो सारे काम करेंगे। तो हमारी इबादतों में खलल का एक मजहर यह भी है कि हमने इस्लामी अहकाम के दुनियावी मनफाती दुनियावी फवाइद को इस कदर ज्यादा अहमियत देनी शुरू कर दी है कि अब इबादतों का इंतखाब भी दुनियावी फायदों को देखकर होता है, अब इबादतों का इख्तियार भी दुनिया में हमारी अपनी जो मसलहतें उनको देखकर होता है। इबादतों का इख्तियार और इंतखाब हमारे अमल के जज्बे, बंदगी के जज्बे, अल्लाह ताला की बंदगी के जज्बे में डूब कर करने वाला मिजाज ये कम होता जा रहा है। ये हमारी और आपकी इबादत में खलल का एक मुजाहरा है। हाजीन गिरामी, मुझे जो बात कहनी थी वो ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने हम और आपको हुक्म दिया है वमा उमिरू इल्ला लियबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, इनको तो हुक्म ही ये दिया गया है कि दीन को अल्लाह ताला के लिए खालिस रखें, दीन को अल्लाह ताला के लिए खालिस रखें। हुनफा,
सब तरफ से रुख फेर कर अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हों। हमारी और आपकी इबादतों में ये इखलास होना चाहिए और अल्लाह ताला की तरफ यकसुई होनी चाहिए। ये अगर मुतजलजल हुई, ये अगर कमजोर पड़ी, तो हमारी इबादतें या तो कमजोर हो जाएंगी या जाये हो जाएंगी। इस तरह हम और आप अपने हाथों अपनी इबादतों को बर्बाद करने वाले हो जाएंगे। हाज़िरीन गिरामी, मुझे मजीद कुछ नहीं कहना है। ये कुछ और सूरतें थीं जो हमारी और आपकी इबादत में खलल की शक्ल में पाई जाती हैं। जरूरत इस बात की है कि हम और आप अपनी इबादतों की इसलाह करें, अपनी इबादतों में पाए जाने वाले इस खलल को दूर करें। अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी और अल्लाह तआला की इबादत अल्लाह तआला की खातिर ही करें। अल्लाह ताला जब तक मुझको और आपको रखे, मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे और आपको दीन और ईमान पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।